बचपन में ना मैं हमेशा सोचती थी मम्मा इतना सब मैनेज कैसे कर लेती हैं। सुबह से लेकर रात तक घर ऑफिस किचन सबकी फिक्र और फिर भी कभी कंप्लेन नहीं। तब लगता था मैं तो कभी ऐसी नहीं बन पाऊंगी, लेकिन आज ऑफिस से घर आकर सब्जियां ऑर्गेनाइज करते हुए, कल क्या बनाना है सोचते हुए, घर की छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखते हुए पता ही नहीं चला कब मैं मेरी मम्मा जैसी बन गई। शायद रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एकदम से नहीं आती, वो धीरे धीरे हमारी आदतों का हिस्सा बन जाती है। और फिर एक दिन ऐसे ही किसी शाम में अचानक रियलाइज़ होता है ग्रोइंग अप इज़ बिकमिंग ए लिटिल मोर लाइक योर मॉम एवरी सिंगल डे। और शायद यही एडल्टहुड का सबसे खूबसूरत पार्ट है।